نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العظيم. سورة الجمعة کی ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سب چیزیں جو کچھ آسمانوں میں ہیں اور جو زمین میں ہیں اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی بیان کرتے ہیں جو کہ عیبوں سے پاک ہے اور تمام دنیا کا مالک ہے، زبردست حکمت والا ہے، وہی ہے جس نے عرب کے ان پڑھ لوگوں میں انہی میں سے ایک پیغمبر بھیجا جو ان کو اللہ تعالیٰ کی آیتیں پڑھ پڑھ کر سناتے ہیں اور ان کو پاکیزگی سکھاتے ہیں، تزکیہ نفس کرتے ہیں اور ان کو کتاب اللہ کی تعلیم دیتے ہیں اور دانش مندی کی باتیں سکھاتے ہیں، اور یہ لوگ پہلے گمراہی میں تھے، ایسی گمراہی جو بہت واضح تھی. سورۃ الجمعہ کی ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اس لیے بھیجا تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کی آیات لوگوں کے سامنے تلاوت کریں، ان کے نفوس کو پاکیزہ بنائیں، ان کو کتاب اللہ سکھائیں اور ان کو دانائی کی باتیں سکھائیں. یہ وہ دین ہے جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی بن کر تشریف لائے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو آخری نبی بنایا. یہ دین اسلام آج ہر ایک کو سیکھنے کی ضرورت ہے، اور اس دین کے کل پانچ شعبے ہیں. ایک شعبہ ایمانیات کا ہے، دوسرا عبادات کا، تیسرا معاملات کا، چوتھا معاشرت اور پانچواں اخلاقیات. انشاءاللہ العزیز ہم اس تعلیم الدین کورس میں ہر روز ان پانچوں شعبوں کے بارے میں تقریباً پانچ پانچ منٹ بات کیا کریں گے، تاکہ ہر روز ان پانچوں شعبوں سے واقفیت اللہ تعالیٰ عطا فرما دے. پہلا شعبہ ایمانیات کا ہے. ایمان یہ گرائمر کے اعتبار سے باب افعال کا مصدر کہلاتا ہے. ایمان کا مطلب ہوتا ہے آمن یومن ایمانا، بات کو ماننا اور اعتماد کرنا، یقین کرنا، یہ سب ایمان کے معنی ہیں، لفظی معنی. ایمان کی تعریف کہ ایمان کسے کہتے ہیں، اس بات کا مطالعہ کرنے کے لیے ہمیں بہترین جگہ وہ حدیث ہے کہ جو بخاری شریف اور مسلم شریف دونوں میں موجود ہے، اور اسے ایسی حدیث جو کہ بخاری شریف اور مسلم شریف دونوں میں موجود ہو اسے متفق علیہ حدیث کہتے ہیں، جو محدثین کے ہاں بڑی اہمیت رکھتی ہے. یہ حدیث حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ ہم ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے. اس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اچانک ایک شخص سامنے نمودار ہوا جس کے کپڑے نہایت سفید
और बाल बहुत ज़्यादा स्याह थे और उस शख्स पर सफ़र का कोई असर भी मालूम ना होता था। और उसके साथ साथ ये बात भी थी कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम में से कोई शख्स इस नौवारिद को पहचानता नहीं था, जिसे ख्याल होता कि कोई बाहर का आदमी है। तो ये शख्स हाजरीन के हलके में से होता हुआ आया यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दोजानों होकर बैठ गया, इस तरह के अदब के साथ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों के साथ अपने घुटने मिला लिए और अपने हाथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानों पर रख दिए और यूँ कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे बताइए कि इस्लाम क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम ये है, यानी उसके अरकान ये हैं कि दिल और ज़ुबान से तुम ये गवाही दो कि अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं है, कोई माबूद नहीं है, कोई इबादत और बंदगी के लायक नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। नंबर दो, नमाज कायम करो। नंबर तीन, ज़कात अदा करो। नंबर चार, रमज़ान के महीने के रोज़े रखो। और नंबर पाँच, हज बैतुल्लाह की अगर तुम इस्तेआत रखते हो तो हज करो। ये जो साहब तशरीफ़ लाए थे, इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जवाब सुनकर ये कहा कि आपने सच कहा। तो इस हदीस के रावी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि हमें बड़ा ताज्जुब हुआ कि ये शख्स पूछता भी है और फिर खुद ही तस्दीक भी कर रहा है। उसके बाद उस शख्स ने कहा, अब आप तवज्जो दीजिएगा क्योंकि अब वो हमारे आज के मौजू से मुतालिक वो हदीस का हिस्सा आ रहा है। अब उसके बाद उस शख्स ने अर्ज़ किया कि मुझे बताइए कि ईमान क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान ये है कि तुम अल्लाह ताला को और उसके फरिश्तों को और उसके रसूलों को और उसकी किताबों को और आखिरत के दिन को यकीन जानो और हर खैर और शर की तकदीर को भी हक जानो। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया ईमान की हकीकत के बारे में। फिर उन साहब ने सवाल किया अगला कि एहसान क्या है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अल्लाह की इबादत इस तरह करो गोया कि तुम उसे देख रहे हो, अगर तुम उसे नहीं देखते लेकिन वो तो तुम्हें देखता है। फिर उस शख्स ने क़यामत के बारे में सवाल किया, लेकिन हमारी तवज्जो उस जुमले की तरफ हो कि जो ईमानियात के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजाहत फरमाई कि ईमान किसको कहते हैं। फरमाया कि पांच बातों पर यकीन रखने को ईमान कहते हैं। आपने शुरू में इस बात को समझा कि ईमान का लफ्जी मतलब होता है यकीन करना, मानना। चुनाचे ईमान जो है वो सिर्फ जानने का नाम नहीं है, मानने का नाम है। कोई बंदा कहे कि मैं अल्लाह को एक जानता हूँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी जानता हूँ, तो जानना काफ़ी नहीं है, मानना ज़रूरी है, यकीन रखना ज़रूरी है। ज़ुबान से इसका इकरार करें और दिल में इस पर यकीन रखें तो इस पूरे अमल को ईमान कहते हैं। आपने फिर गौर से बात को सुनना है कि इन पांच बातों पर वो शख्स ज़ुबान से इकरार करता है और दिल में ईमान रखता है तो ये ईमान मुकम्मल हुआ। अब इसमें पांच चीज़ें आईं। नंबर एक, अल्लाह पर ईमान। नंबर दो, फरिश्तों पर ईमान। नंबर तीन, अल्लाह के रसूलों पर ईमान। नंबर चार, अल्लाह की नाजिल करदा किताबों पर ईमान। नंबर चार, अल्लाह की नाजिल करदा किताबों पर ईमान। और नंबर पाँच, आखिरत पर ईमान। तो ये कुल पांच चीज़ें हुई। यही वो चीज़ है कि जिसे हम ईमान मुफस्सल में पढ़ते हैं, आमंतु बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर। ये जो हम ईमान मुफस्सल में ये जुमला कहते हैं ना, ये पांचों चीज़ें कुरान मजीद में इसी तरतीब से
सूरह निसा की आयत 136 में मौजूद है, पांचवा पारा सूरह निसा। उसके अंदर ये आयत मौजूद जिसमें आप ये मालूम कर सकेंगे कि ये पांचों बातें इसी तरतीब के साथ, जैसे कि ईमान मुफस्सल में हम कहते हैं, ये मौजूद हैं। अल्लाह ताला ने वहाँ इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु आमिनु बिल्लाही व रसूलिही वल किताबिल्लज़ी नज़्ज़ला अला रसूलिही वल किताबिल्लज़ी अनज़ला मिन क़ब्ल। आगे गौर से सुनिएगा, वमन यकफुर बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर। यहाँ ये पांचों चीज़ें इसी तरतीब से मौजूद हैं। चुनाचे हम ईमान लाते हुए यूं कहते हैं, आमंतु बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर, कि मैं ईमान लाया अल्लाह पर और मैं ईमान लाया फरिश्तों पर, मैं ईमान लाया अल्लाह की किताबों पर, और मैं ईमान लाया अल्लाह के रसूलों पर, और मैं ईमान लाया आखिरत के दिन पर। तो आपने देखा कि इन पांचों चीज़ों का जिक्र कुरान मजीद में भी मौजूद और इस हदीस में भी मौजूद। तो आज जो आपने हदीस सुनी, इसे हदीस जिब्रील भी कहते हैं, क्योंकि आखिर में ये बात इस हदीस में मौजूद है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद बताया कि जिब्रील अलैहिस्सलाम थे, ये जो अनजाने फ़र्द आए थे ये जिब्रील अलैहिस्सलाम थे और तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने के लिए आए थे। लिहाजा आज की नशिस्त में ईमानियात के शोबे से हमने ये बात समझी कि ईमान किसे कहते हैं और ईमान लाना किसे कहते हैं, ईमान की तारीफ क्या है, किन बातों पर पुख्ता यकीन रखना चाहिए। तो मालूम हुआ पांच बातों पर पुख्ता यकीन रखने का नाम ईमान है। आमंतु बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर। आइंदा दर्स में इंशाल्लाह ईमानियात के बारे में इससे अगली बात का तज़किरा होगा। अब हम बात शुरू कर रहे हैं इबादात के बारे में। इबादात के बारे में बुनियादी बात ध्यान में रखनी चाहिए कि इबादत किसे कहते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें कुरान मजीद में बार बार इस बात का हुक्म दिया, या अय्युहन्नास उबुदू रब्बकुम, ए लोगों तुम अपने रब की इबादत करो। तो ये इबादत क्या होती है? इबादत का लफ्ज़ी मतलब होता है, फ़ारसी ज़ुबान में हम इसे एक लफ्ज़ है जिसे हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, बंदगी। बंदगी, इबादत का माना बंदगी। बंदगी का माना अगर हिंदी ज़ुबान ली जाए तो वहाँ हमें इसका माना करते हैं पूजना, परस्तिश करना। चुनांचे इबादत का जो मफहूम हमें क़ुरान और सुन्नत से मालूम होता है वो ये कि अल्लाह ताला की बातों को मानकर चलना, इसे इबादत कहते हैं। और अब इसमें कुछ बातें ऐसी हैं जो कि फ़र्ज़ हैं, बहुत ज़रूरी हैं, कुछ बातें ऐसी हैं जो वाजिब हैं, कुछ सुन्नत हैं, कुछ सुन्नत मुअक्कदा हैं, कुछ सुन्नत गैर मुअक्कदा हैं, जो आगे तफसील इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता आएगी। अब इबादात में से जो फ़र्ज़ इबादतें हैं उसे हम जब कुरान और सुन्नत में मालूम करते हैं तो हमें मालूम होता है कि इन इबादात में जो फ़र्ज़ इबादात हैं, जो कि कहलाती हैं दीन का रुकन, अरकान इस्लाम। अभी आपने जब हदीस जिब्रील सुनी आज के दर्स में, तो उसमें इस्लाम के बारे में जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने पूछा था तो आपको मालूम हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि अंतशहद अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह, कि तुम गवाही दो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। तो अब एक चीज़ तो हुई कलिमा तय्यिबा का इकरार, कलिमा तय्यिबा का ज़ुबान से इकरार, ये फ़र्ज़ है इंसान के ज़िम्मे। नंबर दो, नमाज अदा करना। नंबर तीन, ज़कात अदा करना। नंबर चार, रमज़ान के रोज़े रखना। नंबर पाँच, हज अदा करना।
ये पांच इबादात फ़र्ज हैं। अब इन में से कलिमा तैयबा का इकरार, ये तो हम ज़िंदगी में जब एक बार कलिमा तैयबा पढ़ लेते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हम इस्लाम के दायरे में दाखिल हो गए और एक फ़र्ज़ अल्लाह ने पूरा करवा दिया। फिर उसके बाद इबादात के अंदर जो अहम तरीन चीज़ है वो है नमाज, और जब हम देखते हैं तमाम इबादात को तो हमें मालूम होता है कि कलिमा तैयबा का इकरार, अब ये पांचों इबादतों को ज़रा देखिएगा, अरकान खमसा जो पांचों दीन के अरकान हैं, इनमें एक छोटी सी बात को आप तवज्जो दीजिएगा, बहुत बड़ी बात है, इससे आपको सहूलत मालूम होगी इबादात के बारे में। कि देखिए अरकान खमसा यानी पांच अरकान, इनमें से कलिमा तैयबा का इकरार वो तो आपने सारी ज़िंदगी में एक बार कलिमा पढ़ा तो बस आप मुसलमान हो गए। अब दूसरी चीज़ है नमाज, ये रोज़ाना अदा करनी है, पांच वक्त ये फ़र्ज़ है। नंबर तीन ज़कात, ये वो शख्स जो कि साहिब निसाब हो और उसके माल पर साल गुजरे तो तब वो भी साल में एक मर्तबा ज़कात अदा करनी है बस, वो भी हर शख्स पर नहीं, साहिब निसाब पर, जिस पर आगे चलकर बात होगी इंशाल्लाह। और तीसरी इबादत जो फ़र्ज़ है इंसान के ज़िम्मे वो रोज़ा, रमज़ान का एक महीना और उस एक महीने में रोज़े रखना, ये साल भर में एक महीना बस। और पांचवी इबादत जो फ़र्ज़ है वो है हज। अब हज जो है वो सारी ज़िंदगी में एक बार फ़र्ज़ होता है, वो भी जब वहाँ जाने की इस्तेआत हो, और जब एक दफ़ा अदा कर लेंगे फ़र्ज़ हज तो फिर ज़िंदगी में कभी दोबारा फ़र्ज़ नहीं होगा, चाहे जितना मर्ज़ी पैसा आ जाए। अब जब आपने इन पांचों इबादतों को देखा तो मालूम हुआ कि कलिमा तैयबा एक मरतबा पढ़ लिया फ़र्ज़, बाकी ज़िंदगी में पढ़ना सुन्नत। और जब आपने नमाज को देखा तो वो दिन में पांच मरतबा रोज़ाना, फिर नंबर तीन पे आपने ज़कात को देखा तो वो साल भर में एक मरतबा और वो भी साहिब निसाब पर, फिर आपने रोज़े को देखा कि वो सिर्फ रमज़ान में, वो भी साल में एक महीना, और हज पूरी ज़िंदगी में एक मरतबा। तो इन पांचों इबादतों में से जो रोज़ाना जो काम करने का है वो नमाज है, और क़यामत में भी सबसे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें समझाया कि क़यामत में सबसे पहले जिस चीज़ के बारे में सवाल होगा वो नमाज है, इसलिए नमाज को सबसे पहले इबादात में ज़िक्र किया जाता है। हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आइंदा इबादात में नमाज से मुताल्लिक बातों को हम शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। ये आज का दर्स इबादात से मुताल्लिक था, और अब हम शुरू करेंगे मुआमलात के शोबे को। मुआमलात, लेन देन, हुकूक व फराइज, ये सब मुआमलात में बयान किए जाते हैं। मुआमलात ये एक ऐसा शोबा है जिसमें आज तवज्जो की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए कि ईमानियात के शोबे में भी माशाल्लाह लोग बहुत तवज्जो दे लेते हैं, इबादात के शोबे में भी बहुत तवज्जो दे लेते हैं, लेकिन एक बंदा बसा औकात पांच वक्त का नमाजी, खातून है वो पांच वक्त की नमाजी, लेकिन जब मामलात की बात आती है, हुकूक और फराइज़ की बात आती है, लेन देन की बात आती है, तो वहाँ मुआशरे में बहुत कमज़ोरियाँ नज़र आती हैं, इसलिए ये वाला शोबा बहुत अहम है। मामलात में दूसरे के हक अपने हुकूक, दूसरे के फराइज़ अपने फराइज़ को समझना ये बहुत ज़रूरी है। मामलात को समझने के लिए सबसे पहले इंसान को अपने नफ्स के साथ, अपने आप के साथ जो मामलात करने हैं उसको ज़रूर समझना है। इंसान अपनी ज़ात से सबसे पहले मामलात के शोबे में
अपनी जात के साथ मामला दुरुस्त करे। चुनाचे बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ दोनों में हदीस मौजूद, मुत्तफक अलैह हदीस, बहुत अहम। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने आमिर इब्ने अलआस रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं फरमाया कि तुम्हारे बदन का भी तुम पर हक है और तुम्हारी आंख का भी तुम पर हक है। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें समझाया कि इंसान को खुद अल्लाह ताला ने जो चीज़ें अता फरमाई हैं, जो नेमतें अता फरमाई हैं, इंसान उसकी कदर करे अपनी ज़ात के बारे में। चुनाचे हज़रत आमिर इब्ने मैमून रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है जो तिर्मिज़ी में मौजूद है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स को नसीहत करते हुए कि पांच चीजों के आने से पहले गनीमत समझो। नंबर एक, शबाब का कबल हरामिक, अपनी जवानी को बुढ़ापा आने से पहले गनीमत समझो। ये गनीमत समझने का क्या मतलब कि जब जवानी अल्लाह ने दी है तो इसको गनीमत समझो बुढ़ापा आने से पहले पहले, कि इस जवानी में अल्लाह की मर्जी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारो और गुनाहों से बचो, बस अल्लाह की नाफरमानी से बचो और अल्लाह के हुक्म पर अमल करो बस। और नंबर दो, वसीहत का कबल सुकमिक, अपनी तंदुरुस्ती को बीमारी से पहले गनीमत समझो। अल्लाह ने तंदुरुस्ती की नेमत दी है, इसे इंसान गनीमत समझे, यानी इस तंदुरुस्ती को अल्लाह के कामों में लगाए जिससे अल्लाह राज़ी होता है, और जिन चीज़ों से अल्लाह ने मना किया है उसमें अपनी सेहत को ना लगाए। नंबर तीन, वगिना का कबल फ़क्रिक, अपनी मालदारी को इफलास और गुरबत और फ़क्र मोहताजी से पहले गनीमत समझे जो अल्लाह ने मालदारी इंसान को दी है। नंबर चार, व फराग का कबल शुगलिक, और अपने फारिग वक्त को अपने मसरूफ होने से पहले उसे गनीमत समझो। अल्लाह ने फारिग वक्त दिया है, फरागत है, तो ऐसी सूरत में उस फारिग वक्त को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक इस्तेमाल कीजिए। नंबर पाँच, व हयात का कबल मौतिक, अपनी ज़िंदगी को अपनी मौत से पहले गनीमत समझें, जवानी को बुढ़ापे से पहले, नंबर दो तंदुरुस्ती को बीमारी से पहले, नंबर तीन मालदारी को गुरबत से पहले, नंबर चार अपने फारिग वक्त को मसरूफियत से पहले, नंबर पाँच अपनी ज़िंदगी को मौत से पहले इंसान गनीमत समझे। मामलात के अंदर सबसे पहले इंसान अपने नफ्स को समझे कि अपने नफ्स के साथ ये मामला दुरुस्त करे। जब इंसान अपने नफ्स के साथ अपने मामला दुरुस्त करेगा तो अगला लम्हा यानी दूसरे इंसानों के साथ मामलात उसके इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ वो भी दुरुस्त हो जाएंगे, जिस पर आइंदा चलकर इंशाअल्लाह बात होगी। दीन का चौथा शोबा मुआशरत। मुआशरत का लफ्ज़ी मतलब होता है रहना सहना, मिलजुल कर ज़िंदगी गुजारना। अल्लाह ताला ने इंसान को एक मुआशरती इंसान बनाया है, ये इंसान मिलजुल कर ज़िंदगी गुजारता है, और इस मिलजुल कर ज़िंदगी गुजारने में इंसान अगर उस रहने सहने को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक रखे, ये भी इबादत है, और अगर इंसान उस ज़िंदगी गुजारने को के तरीक़ों को, रहने सहने के तरीक़ों को इंसान अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ इस रखे तो इसी सूरत में वही गुनाह बन जाता है। इसलिए हम अपने मुआशरत को, रहने सहने को भी अल्लाह के हुक्म के मुताबिक बनाने की कोशिश करें। उसमें मुआशरत में आज सबसे पहला जो सबक है कि इंसान रहता सहता है घर के अंदर, तो घर में दाखिल होने के आदाब। अब घर में दाखिल होगा, मुआशरत शुरू होगी। इसमें पहला अदब यह है कि घर में दाखिल होने से पहले इजाज़त लेना।
ये आज ये बातें बच्चों को सिखाने की भी बहुत ज़रूरत है। मिश्कात शरीफ में रिवायत है, हज़रत आता इब्ने यसार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो सवाल किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं अपने घर में दाखिल होते वक्त जब मेरी माँ वहाँ हो तब भी इजाज़त तलब करूँ? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ। तो उस शख्स ने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो अपनी माँ के साथ एक ही घर में रहता हूँ, ऐसा नहीं है कि वो अलहदा घर में रहती हूँ, मैं अलहदा रहता हूँ। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फिर भी तुम इजाज़त मांगो। फिर उस शख्स ने अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खिदमत के लिए मेरा बार बार घर में आना जाना रहता है, तो क्या फिर भी मैं इजाज़त मांगूँ घर में दाखिल होने के लिए? इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ, तुम इजाज़त लेकर घर में दाखिल हुआ करो। क्या तुमको ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखिएगा किस तरह नफसियाती तरीके से समझाया, उनको एकदम जगाया, फरमाया क्या तुम्हें यह पसंद है कि तुम किसी मौके पर अपनी वालिदा को खुली हालत में देखो? साहिल ने अर्ज किया नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फिर इजाज़त लेकर दाखिल हुआ करो। तो आज हमें मुआशरत के अंदर पहला अदब ये मालूम हुआ कि हमें जब भी घर में दाखिल हों तो हम इजाज़त लेकर घर में दाखिल हों। हमारा ही घर है, हमारे ही बीवी बच्चे उसमें रहते हैं, हमारे भाई बहन उसमें रहते हैं, फिर भी इंसान को इजाज़त लेकर घर में दाखिल होना चाहिए। ये मुआशरत से मुतालिक बातें थी। और पांचवा शोबा आखिर में जिस पर बात हो रही है वो है अखलाकियात। अखलाक ये लफ्ज़ बना है खुल्क से, खुल्क का माना होता है आदत, पुख्ता आदत। खुल्क कहते हैं पुख्ता आदत। आदत किसको कहते हैं? इंसान कोई काम बार बार करे यहाँ तक कि उसके लिए वो काम आसान हो जाए तो इसे आदत कहते हैं। कोई काम हम बार बार करें यहाँ तक कि वो हमारे लिए करना आसान हो जाए तो इसे आदत कहते हैं। यही आदत जब पुख्ता हो जाती है तो इसे खुल्क कहते हैं। यही आदतें जब कई एक आदतें इंसान को पड़ जाती हैं तो उसे अखलाक कहते हैं। अब ज़हन में रखने की बात यह है कि अगर वो आदतें अच्छी हैं तो ऐसी सूरत में उनको कहते हैं अखलाक हमीदा, अखलाक हसना, अच्छे अखलाक। और अगर वही आदतें बुरी हों तो ऐसी सूरत में वो कहलाती हैं अखलाक रजीला, अखलाक रजीला, बुरे अखलाक, बुरी आदतें। ये हम कैसे मालूम करें कि ये आदत बुरी है या आदत अच्छी है? आदत की तारीफ आपने ज़हन में रखनी है। आदत कहते हैं कोई काम बार बार करें यहाँ तक कि वो काम आसान हो जाए। वो काम जिसकी हमें आदत पड़ी है वो काम अगर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक है तो वो काम अच्छा है, उसकी आदत अच्छी है, वो खुल्क अच्छा है, वो अखलाक अच्छे हैं। और अगर हम जिस काम की आदत पड़ी है वो काम बुरा है, बुरा क्या काम होता है? जो काम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के ख़िलाफ़ हो वो बुरा काम होता है। लिहाजा हमें एक बात अब तय कर लेनी चाहिए शुरू ही में कि अखलाक क्या होते हैं, जी पुख्ता आदतें, और अच्छे अखलाक क्या होते हैं, वो आदतें, वो काम जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक हों, और बुरी आदतें, बुरे अखलाक क्या होते हैं, जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के ख़िलाफ़ हों। चुनाचे अब हम इसी पर आगे बात करेंगे कि अच्छे अखलाक इंसान के हों तो वो किस कदर अहमियत रखते हैं। सुनन अबी दाऊद की एक रिवायत है हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा ईमान वाला हो और अपने अच्छे अखलाक से उन लोगों का दर्जा इख्तियार कर लेता है जो रात भर नफल नमाज पढ़ते हों, दिन को हमेशा रोज़ा रखते हों। एक बंदा है रोज़ाना रात को नफल पढ़ता है, हमेशा रोज़ा रखता है, दूसरा बंदा ईमान वाला है और उसके अखलाक अच्छे हैं, तो ये भी बसा औकात नफल पढ़ने वाले और रोज़ा रखने वालों
हमेशा रोज़ा रखने वालों के बराबर उसका दर्जा हो जाता है। इसका ये मतलब नहीं लेना चाहिए कि फिर नफल नमाजें ना पढ़ें, फिर रोज़े ना रखें। नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाब बताया है, जो आप फ़र्ज़ नमाजें वो ज़रूर पढ़िए, जो फ़र्ज़ रोज़े वो ज़रूर रखें। ये नफल की बात की है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि नफल नमाज रात भर पढ़ रहा है, आप नहीं पढ़ सक रहे, आप अपने अच्छे अखलाक कर लीजिए। आप वो एक रोज़ शख्स रोज़ हमेशा रोज़ा रख रहा है और जनाब वो खूब रोज़े रखता है, नफली रोज़े, लेकिन आपने अपने अच्छे अखलाक रखे हैं, रोज़े नहीं रख सक रहे आप, तो इंशाल्लाह आपका मकाम वहाँ तक हो जाएगा। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी इरशाद फरमाया अच्छे अखलाक रखने वाले के बारे में, फरमाया तुम सब में मुझे ज़्यादा महबूब और आखिरत में सबसे ज़्यादा मेरे से करीब वो शख्स होगा जिसके अखलाक अच्छे होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको दीन इस्लाम के इन पांचों शोबों की रहनुमाई हासिल करने की तौफीक अता फरमाए, और इन पांचों शोबों में अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आधा घंटा हो गया, अब ये रोज़ाना पांचों चलेंगे ना तो लोगों की तवज्जो रहेगी, आधा घंटा एक ही मज़मून होता है, लोग तंग हो जाएंगे। अब सुनने की कैफियत क्या थी जी? किसी साहब ने अगर सुना हो कि आवाज़ ठीक आ रही थी कि नहीं? जी जी जी, हमने शुरू में वो लोग शुरू हो गए थे एकदम, आवाज़ नहीं आ रही नहीं पहले से, शुरू में हमने